खुद को पहचानो, शेर की कहानी। घने जंगल के किनारे एक बड़ा तालाब था। उसी तालाब के पास एक बकरी का झुंड रोज पानी पीने आता था। पास ही एक बूढ़ा किसान अपनी झोपड़ी में रहता था, जो बकरियों की देखभाल करता था। एक दिन जब सूरज ढल रहा था, किसान ने झाड़ियों में कुछ हिलता हुआ देखा। वह पास गया तो देखा कि एक छोटा सा शावक, शेर का बच्चा, कांपते हुए बैठा है। शायद उसका झुंड कहीं और निकल गया था और वह अकेला रह गया था। किसान को उस पर दया आ गई। वह उसे अपने साथ झोपड़ी में ले आया, उसे दूध पिलाया और अपने बकरियों के झुंड में छोड़ दिया ताकि वह साथ रहना सीख सके। धीरे धीरे वह शेर का बच्चा बकरियों के साथ रहने लगा। बकरियों ने भी उसे अपना साथी मान लिया। अब वह शेर का बच्चा बकरियों की तरह घास खाता, उछल कूद करता और खतरा देखकर डरकर भाग जाता। साल बीतते गए। वह बच्चा अब बड़ा हो चुका था, जवान शेर बन गया था, मगर उसके स्वभाव में जरा भी शेर जैसा दम नहीं था। उसकी आवाज में दहाड़ की जगह बकरियों जैसी मिमियाहट थी। जंगल के असली शेर जब दहाड़ते तो यह शेर डर के मारे कांप उठता और बाकी बकरियों के पीछे छिप जाता। एक दिन जंगल का राजा, असली शेर, पानी पीने तालाब पर आया। उसने अचानक देखा कि एक जवान शेर बकरियों के झुंड में चर रहा है। यह देखकर वह हैरान रह गया। यह कौन सी अजीब बात है, शेर होकर बकरियों के साथ, उसने सोचा। वह धीरे धीरे आगे बढ़ा और जोर से दहाड़ा। पूरी घाटी उसकी आवाज से गूंज उठी। बकरियां डरकर इधर उधर भाग गईं। उनके साथ वह जवान शेर भी डरकर भागने लगा। जंगल के राजा ने दौड़कर उसका रास्ता रोक लिया। रुक जा, वह गरजा, तू भाग क्यों रहा है? तू तो शेर है। डर के मारे वह बोला, नहीं, मैं शेर नहीं, मैं तो एक बकरी हूं। मैं बकरियों के साथ रहता हूं, वही मेरा परिवार है। यह सुनकर राजा जोर से हंसा। अरे मूर्ख, खुद को देख जरा, उसने कहा और उसे तालाब के किनारे ले गया। दोनों पानी में झांकने लगे। अब देख, राजा बोला, यह मैं हूं और यह तू है। हमारे चेहरे एक जैसे हैं, शरीर एक जैसा है, आंखों में वही चमक है। फिर तू खुद को बकरी क्यों मानता है? वह जवान शेर पानी में अपनी परछाई को टकटकी लगाए देखने लगा। पहली बार उसने अपनी असली शक्ल देखी। सचमुच वह दूसरों जैसा नहीं था। उसके अंदर कुछ अलग, कुछ शक्तिशाली था। राजा शेर ने कहा, तेरे अंदर वो ताकत है जिससे पूरा जंगल कांप उठता है, मगर जब तक तू खुद को नहीं पहचानता तब तक तेरी ताकत किसी काम की नहीं। फिर उसने कहा, अब मेरे साथ दहाड़ कर दिखा। वह शेर डर गया। नहीं, मैं नहीं कर पाऊंगा। राजा शेर गरजा, हिम्मत रख, अपने अंदर झांक और आवाज निकाल, दहाड़ जैसे शेर दहाड़ता है। युवक शेर ने गहरी सांस ली, सारी हिम्मत जुटाई और थोड़ा मुंह खोलकर आवाज निकालने की कोशिश की। पहले तो आवाज बकरी जैसी थी, कमजोर और कांपती हुई, लेकिन राजा ने फिर कहा, जोर से अपनी पहचान बन। उसने एक बार फिर कोशिश की और इस बार पूरी ताकत से गूंज उठी उसकी दहाड़। पूरा जंगल थर्रा गया। पेड़ों की पत्तियां हिलने लगीं, पक्षी उड़ गए और दूर खड़ा राजा शेर मुस्कुरा उठा। अब देख, उसने कहा, यह है तेरी असली पहचान। तू हमेशा से शेर था, बस तूने खुद पर विश्वास नहीं किया था। जब तूने खुद को पहचाना तभी तेरी असली ताकत जागी। युवक शेर की आंखों में नया आत्मविश्वास आ गया। उसने कहा, अब समझ में आया, जब कोई खुद को कमजोर मान लेता है तो पूरी दुनिया भी उसे कमजोर समझती है, लेकिन जब वह खुद पर विश्वास कर लेता है तो उसे कोई नहीं रोक सकता। राजा शेर ने कहा, याद रख, तू वही बनता है जो तू अपने आप को मानता है। अगर तू खुद को बकरी मानेगा तो सारी जिंदगी डरता रहेगा, लेकिन अगर तू खुद को शेर मानेगा, अपनी असली पहचान पाएगा, तो दुनिया तुझे सलाम करेगी। उस दिन के बाद वह शेर कभी वापस बकरियों के झुंड में नहीं गया। वह जंगल में आजादी से घूमने लगा, दहाड़ने लगा, शिकार करने लगा और सबसे जरूरी बात, वह खुद को जान चुका था। कुछ समय बाद वह उसी झील के किनारे लौटा। वहां अब भी किसान की झोपड़ी और बकरियों का झुंड था। बकरियां उसे देखकर डर गईं, लेकिन उसके मन में अब कोई भय या द्वेष नहीं था। उसने तालाब के पास खड़े होकर पानी में झांका। वह शेर अब वही नहीं था। उसके भीतर आत्मविश्वास, साहस और पहचान की चमक थी। वह मुस्कुराया और हवा में गूंजती आवाज में कहा, खुद को पहचानो, क्योंकि दुनिया वही देखती है जो तुम खुद में देखते हो। इतना कहकर वह शेर जंगल की ओर चल दिया, वहां जहां उसकी सच्ची जगह थी। अगर आपको यह कहानी दिल को छू गई हो तो कृपया इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, क्योंकि आपकी एक छोटी सी मदद किसी और के जीवन में
नई प्रेरणा जगा सकती है। और अगर आप ऐसी ही और भावनात्मक और प्रेरक कहानियां सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि हर नई प्रेरक कहानी सबसे पहले आप तक पहुंचे।